Yes, a very good morning to all of you. Let us start with the revision of Heron's formula. This is a chapter which will test your calculation in the exam, right? So as far as the questions are concerned, आपको पता है कि quadrilateral वाली application जो है Heron's formula की quadrilateral में जो application है that's been deleted. Rest of the chapter is there in your syllabus. And not much conceptual questions, just the calculative questions are there. So be very careful while doing the calculations of the question, because these questions related to this chapter, they will be the calculative questions, right? Chaliye, we started with the simple formula of a triangle, that when we are having a right angle triangle or any triangle in which height is given, use the formula half into base into height. आप कभी जहरे मतलब इतने साल मैंने आपको दो साल से पढ़ाया ही है शायद एक साल दो साल कभी आप ना बोलते नहीं थे ऐसे अब आप बोलते अच्छा नहीं शरारतें करते हो मुझको उससे कोई शिकायत नहीं पर आपको बोलना भूल गया तो ये फिर आप मैनरलेस बच्चे की काउंटिंग में आ गए अपना थोड़ा बोलने को सुधारो फिर हमने किया फॉर्मूला फॉर द इक्विलेटरल ट्राइंगल दैट वी हैव डिराइव्ड यूजिंग हीरोंस फॉर्मूला बट इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया हमें ऐसे भी याद होना चाहिए दैट दिस इज रूट 3/4 ए स्क्वायर इक्विलेटरल ट्राइंगल दैट ट्राइंगल इन विच ऑल साइड्स आर इक्वल एंड फॉर्मूला फॉर द एरिया इज रूट 3/4 इंटू ए स्क्वायर राइट देन वी डिड आइसोसेलेस ट्राइंगल एरिया नाउ आइसोसेलेस ट्राइंगल में हमने हीरोंस फॉर्मूला से ही इसका जो एरिया है वो डिराइव किया था एंड आई टोल्ड यू टू रिमेम्बर द वे टू राइट इट्स फॉर्मूला दिस इज अनइक्वल साइड बाय 4 ये हमारी अनइक्वल साइड बी इज द अनइक्वल साइड ए जो है जो वैल्यू ए शो कर रहा है दैट इज द इक्वल साइड सो बी बाय 4 हाँ ऐसे जैसे मर्जी बोलो अपनी स्टडी का मुझे कोई इतराज नहीं है बी बाय 4 ठीक है दैट मींस अनइक्वल साइड ओवर 4 अंडर द स्क्वायर रूट ये वाला 4 यहाँ पे आ गया 4 इसका स्क्वायर अनइक्वल साइड का स्क्वायर माइनस स्क्वायर ऑफ इक्वल साइड अनइक्वल साइड बाय 4 4 गोज अंडर द रूट दिस बी कम्स एज स्क्वायर अंडर द रूट माइनस स्क्वायर ऑफ द इक्वल साइड दिस इज द वे टू रिमेंबर द फॉर्मूला फॉर द आइसोसेलेस ट्राइंगल that this is the formula for area of isosceles triangle. Now you know whenever we are given height we don't face any problem in calculating the area of the triangle but the triangles in which height is missing for example this is equilateral triangle and moreover this is isosceles triangle we learn the formula by heart but there must be some procedure with the help of which we can find the area of the triangles in which height is not given and that procedure that method is known as that formula is known as Heron's formula in which we learn that if we don't have height with us of a triangle we can find the area of triangle using the length of 3 of its side and that is equal to square root of s minus a s minus b s minus c where a b c they are the sides of the triangle and s is known as semiperimeter s ko hum bolte hain semiperimeter p is regarded as perimeter of the triangle and perimeter of the triangle is sum of all sides and if we write p in terms of the semi perimeter if we write s p is the perimeter we write s in terms of p this is p over perimeter ko half kar do you will get it to be the semi perimeter let us do some application of these formulas find the area of the triangle whose
पेरीमीटर इज, पहले एक सिंपल क्वेश्चन करते हैं बाद में थोड़े से घुमाते रहा, फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल हूज साइड्स आर 8 सेंटीमीटर, करो सारे साथ साथ, 11 सेंटीमीटर एंड पेरीमीटर इज 32 सेंटीमीटर. साइड्स आर गिवन, पेरीमीटर इज गिवन, वी वांट टू फाइंड द एरिया. धैर्य कर लो साथ साथ, करो साथ साथ. टू साइड्स गिवन है, पेरीमीटर गिवन है और हमें एरिया फाइंड करना है. एरिया के लिए हमें तीन साइड चाहिए होती है. धैर्य कहाँ से निकालेंगे तीसरी साइड? एरिया के लिए तीन साइड चाहिए. अगर मैं इसको ए बी बोल दूं, ये पेरीमीटर है, सी कहाँ से निकलेगा? थर्ड साइड. ये पेरीमीटर है ट्रायंगल का, ये दो साइड्स हैं. तीसरी साइड कैसे, तीसरी साइड कैसे निकालती? दिस इज माय क्वेश्चन. बिल्कुल ठीक, शाबाश. सी साइड विल बी ऑब्टेन बाय सब्ट्रैक्टिंग ए प्लस बी फ्रॉम द पेरीमीटर. दैट मींस दो साइड्स का सम पेरीमीटर में से सब्ट्रैक्ट. This is the third side, 5. Now, three sides are with you. You can find area by using this formula. So, first of all, find S. S is equal to kuch add karne ki zarurat nahi. When perimeter is there, divide perimeter by 2, that is your S. That is 32 by 2 and that is equal to 16. So, this is equal to square root of 16 minus 8, 16. हाँ जी, थर्ड साइड आपकी 13. क्या यही है लिखने लगी? फर्स्ट साइड माइनस सेकंड साइड माइनस थर्ड साइड. डू द कैलकुलेशंस एंड गेट द आंसर. बिल्कुल ठीक है, 8√30 cm². कॉपी पेन कुछ. साइड्स ऑफ ए ट्राइंगल आर नेक्स्ट 8√30 cm² is the answer. Sides of a triangle are in the ratio 5:12:13. Sides of a triangle are in the ratio 5:12:13. Perimeter is given to be 300. Find the sides. Perimeter is given to be 300. Find the sides. सबसे पहले let करेंगे इनको. कैसे let करेंगे? 5x, 12x. X की वैल्यू कहां से निकलेगी? पेरीमीटर से. पेरीमीटर इज 300. एड ऑल द साइड्स. फाइंड X एंड देन द डिफरेंट साइड्स. ठीक है. हाँ, एरिया निकाल. Calculate the area as well. Find the area as well.
मैं तो कह रही थी मुझे भी, मेरे लिए भी कोई भेजो। कौन यार? कितना आंसर आ रहा है? ठीक है, 300√10 इज आंसर। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। एरिया कम्स आउट टू बी 300√10। होप दैट हु आर अटेंडिंग द ऑनलाइन क्लासेस दे आर आल्सो डूइंग द कैलकुलेशन साइड बाय साइड। बारबी डॉल्स एंड ये जो एप्पल्स किसी ने लगाए हुए हैं डीपी में, इसके पीछे जो बच्चे बैठे हैं वो कर रहे हैं अपना काम। चलो नेक्स्ट। नहीं आ रहा एरिया आंसर। एक्स की साइड्स बता दो मुझे कितनी कितनी आई हैं। 50, 120, 130 ये साइड्स है ना। चलो कैलकुलेट करते हैं। एस आ गया 150। बेटे थोड़ा ना क्लेवरली आपको स्क्वायर रूट के अंदर वाली चीजों को डील करना पड़ता है। देखिए जरा, एरिया इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ एस, एस माइनस ए, एस माइनस बी, एस माइनस सी। लेट अस पुट द वैल्यूज ऑफ एस ए बी सी। एस इज 150, 150 माइनस 50 एंड 150 माइनस 130। 150 इंटू 100 इंटू 30 इंटू 50। सबसे पहली बात आई टोल्ड यू कि अगर आपके पास इवन नंबर ऑफ जीरोस हैं उसको स्क्वायर रूट में से बाहर आप निकाल सकते हो एक जीरो बना के। जैसे ये दो जीरो हैं, इसकी एक जीरो बाहर आ जाएगी। ये दो जीरोस हैं, एक जीरो बाहर आ जाएगी। अंदर क्या बचा? 150 इंटू 3 इंटू 2, मेकिंग द कैलकुलेशन इजी। आउट ऑफ टू जीरो स्क्वायर रूट के बाहर एक जीरो, आउट ऑफ दीज टू जीरो आई टेक 10 आउट ऑफ द स्क्वायर रूट। 100 का स्क्वायर रूट 10 हो गया। इधर से एक 10 निकलेगा, एक 10 निकलेगा, वो 100 बनेगा, 100 का स्क्वायर रूट 10। बस आप याद रखो कि इवन नंबर ऑफ जीरोस अगर हो तो उसकी हाफ आ जाती है बार स्क्वायर रूट के। इफ यू रिमेंबर्ड इन 8th स्टैंडर्ड यू डिड इट। स्क्वायर रूट में पेयर में जीरोस को बाहर निकालते हैं एक एक करके, और क्यूब रूट में ट्रिपलेट की 3 का टेबल पढ़ते हैं। स्क्वायर रूट में 2 का टेबल होता है ना। चलो अब तो इजी हो गया। दिस बिकम्स 100। अब ये इसकी कैलकुलेशन देखो, 150 की 3 के टेबल पे करें। टेन को भी ब्रेक कर दो, 3 × 5 × 5 × 2। ठीक है, दिस इज 3 × 2। ब्रेक इट लाइक दिस। मुझे तो लगता है स्क्वायर रूट में कुछ आना ही नहीं है। रूट 10 कहाँ से आ गया? मैंने भी, मुझे लगता है किसी और क्वेश्चन का आंसर देख के बोल रहे थे। हाँ देखते हैं। चलो 100, लिसन, लुक एट द बोर्ड। आउट ऑफ 2 3s 1 3 विल बी आउट, आउट ऑफ 2 5s 1 5, आउट ऑफ 2 2s 1 2, 3000 आंसर। आई एम अनाउंसिंग द आंसर टू बी 300√10 एंड द ऑनलाइन स्टूडेंट सेज ओके। अब पता चल गया कि आप क्या कर रहे हो। किसी एक बच्चे ने हैंड रेज नहीं किया कि नहीं मैम आंसर 3000 है, 300√10। दिस इज टेलिंग व्हाट यू आर डूइंग, ऑनेस्टली व्हाट यू आर डूइंग बिहाइंड द कर्टन। चलिए एनी हाउ, लेट अस डू द नेक्स्ट क्वेश्चन।
A triangular park ABC is having the sides. Triangular park ABC having the side 120, 80 and 50. ये साइड्स हैं ट्रायंगुलर पार्क की 120, 80 एंड 50. एक गार्डनर है, गार्डनर ने अपना नाम भी धनिया मिर्ची पाउडर की तरह रखा हुआ, गार्डनर का नाम है धनिया, नाम भी उसने उसी के अकॉर्डिंग. जैसे कि हम मान लो किसी मिठाई वाले से मिठाई लेने जाएं, उसका नाम हो गुलाब जामुन, गुलाब जामुन अंकल एक किलो गुलाब जामुन देना, ऐसे कहेंगे फिर हमें ना. ये धनिया उसका नाम है, उसका गार्डन है तो वो उसने अपना नाम भी धनिया रख लिया, सब्जियां बीजता है, ठीक है ना. चलिए, बट ही वॉन्ट्स टू डू, ही वॉन्ट टू फेंस ऑल अराउंड इट एंड ऑल्सो प्लांट सम ग्रास इन साइड. हमने तो लगा था धनिया उगाता होगा पर ये तो कुछ और ही निकला. चलिए, ये क्या कर रहा है, ग्रास प्लांट कर रहा है गार्डन. नाम कुछ और काम कुछ और. जैसे धैर्य का नाम, धैर्य का मीनिंग होता है पेशेंस. नाम कुछ और काम इतने एग्रेसिव. धैर्य, यू शुड मीन टू योर नेम, राइट, योर नेम इज धैर्य, दैट इज पेशेंस. धैर्य तो जब बोलते ही हो तभी ऐसे लगता है कि आपके अंदर कितना पेशेंस आ गया, नहीं तो अपने नाम को सार्थक करो. धनिया इज द गार्डनर. He wants to fence all around the park and he also wants to plant grass inside. How much area does he need to plant? Find the cost of the wire at the rate of 20 per meter, leaving 3 meter wide for the gate. ये आपके बुक का ही एग्जाम्पल है. सबसे पहले तो आपने ये देख, हम इस एरिया वाला पहले करते हैं कि उसने कितनी ग्रास बीच में उगानी है. अगर हम ग्रास का एरिया देखना चाहें तो ग्रास उसने अंदर अंदर उगानी है गार्डन के, ठीक है. जब भी हम किसी गार्डन में एंटर करते हैं तो उसकी जो थ्रेस होल्ड होती है उसपे नहीं घास, उस पर घास नहीं लगी होती. हम जो सीढ़ी चढ़ के जाते हैं उसमें भी घास लगी होती है, नहीं, घास सिर्फ गार्डन के अंदर अंदर होती है. तो एरिया वेयर द ग्रास इज टू बी प्लांटेड इज इक्वल टू, निकालो फॉर्मूला यूज करते हुए, एस एस माइनस ए एस माइनस बी एस माइनस सी, कितना आया एरिया, निकालो एरिया सारे, 375 रूट 15. चलो करते हैं सेमी पेरीमीटर. पेरीमीटर कितना आ रहा है, 250 सेमी पेरीमीटर 125. चलिए, दिस इज 125 इनटू 125 माइनस ए, 125 माइनस बी, दिस इज 125 इंटू 5 इंटू 45 इंटू 75. अब मैंने आपको क्या बताया था कि जब आपने इनको फैक्टराइज करना, बड़ी चलाकी से अगर किसी में से परफेक्ट स्क्वायर निकल रहा है ना तो निकाल लो. जैसे 125 है, इसमें 25 छुपा हुआ है जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर है, तो मैंने इसको फैक्टराइज कर दिया 25 इनटू 5, एक 5 पहले ही है. 45 में भी एक परफेक्ट स्क्वायर है, 9, 9 5 जा 45 एंड 25 इनटू 3. जो जो परफेक्ट स्क्वायर अगर किसी नंबर में छुपा हुआ है तो उसको फैक्टराइज करने का तरीका ऐसा रखो कि हमारे पास स्क्वायर रूट में से चीजें निकालनी हमारी आसान हो जाए. 25 का स्क्वायर रूट 5, 9 का स्क्वायर रूट 3, 25 का स्क्वायर रूट 5. अंदर बचा, और मोर ओवर आउट ऑफ टू फाइव्स देयर इज 1 5. इसका भी हिसाब किताब हो गया, इन दोनों का हो गया, इसका हो गया, इसका कर देते हैं इन दोनों का. 3 और 5, कुछ गड़बड़ हुई है. हां जी, अच्छा अच्छा बात, 1 5 हो रहा है. इतने एरिए पे वो ग्रास लगाए. अब क्या करना है, ग्रास अंदर लगी हुई है, काओ आ जाती है. फिर उसने क्या किया, कहा कि चलो फेंसिंग कर लेते हैं.
काऊ को अपने आप आने में प्रॉब्लम हो जाएगी। फेंसिंग क्यों करी जाती है? एनिमल्स को अवॉइड करने के लिए, इंसानों को नहीं। इंसान आ सकते हैं क्योंकि इंसानों के लिए गेट बनाएगी। कैसे देखें? He has to barbed. एक मिनट बताते हैं क्या करना है। उसने put a fence all around it. ये कोई पब्लिक पार्क नहीं है, ये धनिया का अपना पार्क है। उसका जब मर्जी मन करेगा वो तब खोलेगी गेट, ठीक है ना। प्लीज आपके किसी ने सजेशन नहीं मांगी, ठीक है। यू आर नॉट धनिया जो आप बताओगे हमें। यस, चारों तरफ फेंस करनी है, ठीक है। चलिए, तो फाइंड द कॉस्ट ऑफ वायर विच इज टू बी बार्ब्ड एट द रेट ऑफ 20 पर मीटर लीविंग अ स्पेस ऑफ 3 मीटर फॉर गेट। ये लगा दिया जी गेट, 3 मीटर गेट है, ठीक है। तो कितना बचा? पूरा पेरीमीटर कितना था हमारा? 250 में से 3 माइनस कर दो, इट इज 247। इतना मीटर वायर उसको चाहिए इफ ही वांट्स टू गेट इट बैक एट द रेट ऑफ रेट 20 पर मीटर। तो मल्टीप्लाई करो, यू विल गेट द 4,940 is the कहाँ जा रहे हो धैर्य? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अ ट्राइंगल एंड अ पैरेललोग्राम हैव द सेम बेस एंड सेम एरिया। बुक का ही क्वेश्चन है ये भी। ट्राइंगल एंड पैरेललोग्राम दोनों के बेसिस सेम है एंड मोर ओवर एरिया इज ऑल्सो सेम। ट्राइंगल बहुत बड़ा होगा क्योंकि पैरेललोग्राम में तो ऑलरेडी दो ट्राइंगल्स होते हैं, तो दिस ट्राइंगल माइट बी वेरी बिग बिकॉज इट्स एरिया इज सेम विद द पैरेललोग्राम। साइड्स ऑफ द ट्राइंगल आर 26, 28 एंड 30। पैरेललोग्राम स्टैंड्स ऑन द बेस ऑफ 28। नेचुरली पैरेललोग्राम का बेस आप देख रहे हो 28 वाले बेस पे वो स्टैंडिंग पोजीशन में खड़ा है। फाइंड द हाइट ऑफ द पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम की हाइट फाइंड। दोनों का एरिया सेम है, ट्रायंगल का और पैरेललोग्राम का। देखो हाइट, हाइट मतलब आप एच कह दो इसको, सपोज आपने एच कह दिया, आपको एच फाइंड करना, यानी कि एक चीज है जिसको आप फाइंड करना चाहते हो, दैट इज एच। अगर आपको किस मैथ्स में वन वेरिएबल फाइंड करना हो, ये वेरिएबल ही हो गया जिसको फाइंड करना है, तो आपको एक इक्वेशन चाहिए होती है। इक्वेशन के लिए कंडीशन चाहिए होती है। कंडीशन क्या गिवन है? ट्राइंगल का एरिया एंड पैरेललोग्राम का एरिया के आपस में इक्वल है। एरिया ऑफ ट्राइंगल इक्वल टू एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। नाउ ट्राइंगल कैसा है? इक्विलेटरल आइसोसेलेस, आइसोसेलेस राइट एंगल कैसा? ट्राइंगल कैसा? आइसोसेलेस तो नहीं है, स्केलिन। जिया कह रही है आइसोसेलेस तो नहीं है, ये इक्विलेटरल भी नहीं है, तो बचा क्या? स्केलिन। जैसे कोई आपको घर पे डिनर पे बुला रहा हो, आपको पूछे आप क्या खाते हो, राजमा तो नहीं मैं खाता, चावल भी नहीं खाता, कड़ी भी नहीं खाता, ये मत बताओ कि खाते क्या हो, ये बताते जो कि क्या नहीं खाते। ये आइसोसेलेस तो नहीं है, स्केल इक्विलेटरल भी नहीं है, तो फिर बचा क्या? स्केलन। स्केलन ट्रायंगल का एरिया कैसे फाइंड करते हो?
स्केलन ट्राइंगल का हीरोन्स फॉर्मूला से, यहाँ पे हीरोन्स फॉर्मूला लगेगा और यहाँ पे एरिया ऑफ पैरलोग्राम क्या होता है, पैरलोग्राम के एरिया का फॉर्मूला। ओह हो, नया फॉर्मूला आया मार्केट में, सम ऑफ पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, न्यू फॉर्मूला इन द मार्केट एंड इन्वेंटेड बाय मिस्टर तानिश ऑफ 9C। एरिया ऑफ पैरलोग्राम इज बेस इनटू हाइट। हाइट हमें फाइंड करनी, बेस हमें दिया हुआ है 28 और यहां पे एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालो, चलो कंपेयर करो, एच की वैल्यू फाइंड करो। एरिया ही अगर गिवन हो तो फिर तो गुशान जी आप एच की वैल्यू एरिया सारे चलो टैली करो आपस में, 336 आ रहा है। एरिया ऑफ द पार्क, यस बिल्कुल ठीक है नवनीत कौर, इट इज 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। एंड अकॉर्डिंग टू मान्य विद बेदी ऑफ 9C हाइट शुड बी 18 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर। रितिका कहती है हमारे कोई विचार नहीं, हम अपने कॉपी पेन ऐसे लेके बैठे हुए, हमने नहीं कुछ करना। रितिका सॉल्व करो इसको, जब तक हम चीजों में उलझेंगे नहीं ना हम सुलझ नहीं सकते, उलझो इनके साथ तभी सुलझोगे, करो कैलकुलेशन तभी आएंगी। थ्री 36 सेंटीमीटर इज द एरिया एंड फॉर हाइट 28 विल बी हियर डिवाइडेड, 336 डिवाइडेड बाय 28 विल गिव यू 12। एरिया ऑफ ट्राइंगल कैसा है तो फिर क्या करें, स्केलिन ट्राइंगल है तो उसके लिए आपको हीरोन्स फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा। एरिया ऑफ ट्राइंगल इज 48 सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया ऑफ ट्राइंगल इज 48 सेंटीमीटर स्क्वायर, बेस इज इक्वल टू 12, फाइंड ऑल्टीट्यूड। हर्षित कैसे करेंगे, हर्षित हाउ टू डू दिस, सेवंथ में करके आएंगे हम ये क्वेश्चन, सेवंथ में, नाइन्थ में हो गए हम। एरिया के नीचे एरिया का फॉर्मूला क्या, हाफ इंटू बेस इंटू ऑल्टीट्यूड हाइट, पुट करो बेस फाइंड करो हाइट। सेवंथ के बच्चे कर दें इसको, हर्षित सेवंथ के क्वेश्चन कर दें इस क्वेश्चन को बच्चे। बेस ऑफ एन आइसोस्केलेस ट्रायंगल, बेस ऑफ एन आइसोस्केलेस ट्रायंगल इज 10 सेंटीमीटर, वन ऑफ इक्वल साइड इज 13। एरिया फाइंड करो, देखो बेटे अब आपने अपना टाइम सेव करना है पेपर में, अब यहाँ पे एरिया फाइंड करने के लिए अब आप हीरो तीन साइड दी हुई है, कौन कौन सी तीन साइड दी हुई है धैर्य, साइड कौन कौन सी दी हुई है, वैल्यूज क्या है साइड की, हाँ और एक का थोड़ा सा डाउट है, वही तो क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट है, तीनों इक्वल है, इक्विलेटरल है, कौन कौन कैसे कैसे, मान्यवित ने बताया, पहली बार हर्षित के दिमाग में कुछ आया, बिल्कुल ठीक आया,
ये दो साइड्स इक्वल हैं तो 13 13 ईच हो गई और ये होगी 10। डोंट गो विद हीरोन फॉर्मूला। मैंने क्या बोला था, जो इक्वल साइड है वो ए और अनइक्वल साइड बी। ये बी की वैल्यू हो गई, ये किसकी वैल्यू हो गई, ए की। इक्वल साइड ए नॉन इक्वल साइड बी, क्या फॉर्मूला था, बी बाय फोर स्क्वायर रूट ऑफ बी कैसे गया अंदर, स्क्वायर बन के फोर साथ में लग गया माइनस ए। वेरी इजिली यू कैन गेट द आंसर एंड इट कैन रिड्यूस द कॉम्प्लिकेशंस ऑफ द कैलकुलेशन एंड कैन सेव योर टाइम एज। टाइम का भी ध्यान रखना है, 40 क्वेश्चन हमने सॉल्व करने हैं। अजर्शन रीजनिंग में तो फिर आपका शायद टाइम सेव हो जाता, पर अब आपको टाइम की और प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि अजर्शन रीजनिंग में देखना ट्रू फॉल्स फटाफट टिक किए चल गई, अब तो सब कैलकुलेटिव हो गया। ठीक है, सो टाइम का आपने मैनेज करना। केस स्टडी, टू पैरेलल साइड्स ऑफ ए ट्रेपेजियम, देखना पड़ेगा, होम असाइनमेंट है ये। आंसर्स दिए नहीं हुए इसके, आप खुद देखो। बताओ जरा, मैच करते हैं। एक मिनट, कितना आ रहा है, 5/√2। हाँ, उसने एक्चुअली रूट 231 की वैल्यू पुट की हुई है। ठीक है, मेरे पास डेसिमल में आंसर है इसलिए मैं नहीं बता सकती। कैलकुलेशन आपने जिया, यहाँ पे लिखा हुआ 4/b, बी बाय फोर, 4/b नहीं, बी बाय फोर। चलिए बच्चे, विल कंटिन्यू टुमारो।